यह तोता रास्ते से आ रहा होता है, तभी एक आम के पेड़ से चूहा एक बड़ा सा आम तोता के ऊपर फेंकता है। वो सीधा तोता के सिर पर लगता है। तोता बेचारा जख्मी हो जाता है। तभी कबूतर उसे जंगल के अस्पताल ले जाता है और कछुआ डॉक्टर को दिखाता है। डॉक्टर 1 लाख रुपए फीस मांग लेता है। कबूतर जल्दी से अपना गुल्लक उठाकर कछुआ डॉक्टर के पास जाकर पैसे निकालता है। कछुआ डॉक्टर थोड़े पैसे देखकर उसे भगा देता है। तभी कबूतर को रास्ते में एक आइडिया आता है। वह जल्दी से चूहे को पकड़ लाता है और उसकी दोनों किडनी निकालकर कछुआ को बेच देता है और कछुआ खुश होकर ऑपरेशन शुरू कर देता है। फिर तोता ठीक हो जाता है, मगर कबूतर रोने लगता है। फिर किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।